સાબરકાઠાના હિંમતનગર ખાતે આજે અખિલ ભારતીય કોંગ્રેસ કમિટી દ્વારા ગુજરાત સહિત ભારતભરમાં કોંગ્રેસને મજબૂત કરવા માટેની શરૂઆત કરાઈ છે આગેવાનો અને પદાધિકારીઓ સાથે બેઠક કરી હતી સાથ કોંગ્રેસમાં થઈ રહેલા નવસર્જન પામેલા મામલે પ્રેસ કોન્ફરન્સ કરી જોકે જમ્મુ કાશ્મીરમાં આતંકવાદી હુમલા મામલે નિવેદન આપતા જણાવ્યું હતું કે કોંગ્રેસ કેન્દ્ર સરકાર સાથે હોવાનું જણાવ્યું છે મોટી સંખ્યામાં ઉપસ્થિત રહ્યા હતા આ તબક્કે યોજાયેલ પ્રેસ કોન્ફરન્સમાં કોંગ્રેસમાં નવસર્જન મામલે એઆઈસીસી દ્વારા નક્કી કરાયેલ કમિટી દ્વારા ગુજરાતના અલગ અલગ એકતાળીસ જેટલા મોટા શહેર અને તાલુકા તેમજ જિલ્લા કક્ષાએ પાંચ લોકોની બનાવેલી કમિટી તમામ કાર્યકરો સાથે બેઠક કરનાર છે સાથોસાથ કોંગ્રેસી આ હાલના જમ્મુ કાશ્મીરમાં થયેલા આતંકવાદીના હુમલાના પગલે નિર્દોષ લોકોની હત્યા મામલે કોંગ્રેસ કેન્દ્ર સરકારની સાથે હોવાનું જણાવ્યું છે તેમજ અઠ્યાવીસ મૃતકો મામલે સંવેદના વ્યક્ત કરી આવનારા સમયમાં देश हित जे निर्णय सहयोगी बनवानी करी छे अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी द्वारा वर्किंग कमेटी की बैठक में एक निर्णय लिया गया था कि संगठन सृजन अभियान के तहत पूरे देश में जो हमारी जिला इकाइयां हैं उनका एक बार रिव्यू हो और रिव्यू होने के बाद जो भी रिपोर्ट निकल कर आए उसके आधार पर उस ज़िले में संगठन को और कैसे आगे बढ़ाया जाए उस पर फैसला होगा गुजरात पहला ऐसा राज्य है जहाँ से इसकी शुरुआत हो रही है 15 अप्रैल को अहमदाबाद में आदरणीय राहुल गांधी जी ने स्वयं आकर इसकी शुरुआत की घोषणा करी और वो खुद भी अरवली जिले में कार्यकर्ताओं के साथ संवाद करके वहाँ की स्थिति को जान कर गए आ, हमें पार्टी ने जिम्मेदारी दी है जिसमें जगदीश भाई ठाकुर हमारे अनुज भाई और नाथा भाई लक्ष्मीबहन ये पाँच लोगों की एक टीम बनाई है जिसमें मैं दिल्ली से आया हूँ ऑब्जर्वर के तौर पर और सभी हमारे ऑब्जर्वर हैं पाँचों लोगों की टीम है जो साबरकाठा ज़िले में हम तालुका वाइज हर तालुका में दौरे करेंगे वहाँ कार्यकर्ताओं से जो कांग्रेस का परिवार है कांग्रेस के जो कार्यकर्ता हैं वो किसी भी डिपार्टमेंट सेल किसी भी संगठन के हों हमारे कांग्रेस के उन सब से हम लोग बातचीत करेंगे अभी पहले दौरे में हैं फिर इसके बाद फर्स्ट वीक में मई में हम लोग दोबारा आएंगे दूसरे चरण में फिर हम सब तालुका वाइज लोगों से मिलेंगे वरिष्ठ लोगों जो हमारे कांग्रेस के एम हैं जैसे तुषार भाई हैं मधूदन मिस्त्री जी हैं या और हमारे विधायक कैंडिडेट थे एम के उन सबसे हम बातचीत करने के बाद में अपनी एक विस्तृत रिपोर्ट प्रदेश और राष्ट्रीय नेतृत्व को सौंपेंगे और इसके आधार पर फिर पार्टी नेतृत्व तय करेगा जिले में आगे संगठन का स्वरूप कैसे होगा और ख़ास तौर तो पर इस प्रक्रिया का एक बड़ा उद्देश्य यह भी है कि जिला इकाई का मैं सिर्फ अध्यक्ष की बात नहीं कर रहा हूँ पूरे जिला इकाई की बात को उनकी भागीदारी को कैसे बढ़ाया जाए कांग्रेस का जो डिसीजन मेकिंग सिस्टम है मतलब यानी कांग्रेस में जो निर्णय होते हैं उन निर्णयों में उनकी आवाज को और प्रभावशाली कैसे बनाया जाए ये पूरी प्रक्रिया उसको केंद्र में रखकर शुरू कर गई है एक तरफ दोनों नहीं दोनों ही दोनों का तालमेल बहुत जरूरी है भागीदारी जब हम बढ़ाते हैं निश्चित तौर पर जब हम